Hello everyone, my name is CS Shalaka Sharma and I am a company secretary. I am starting today's session on Arbitration and Conciliation Act. This chapter is for Jurisprudence, Interpretation and General Law subject of CS Executive. So let us start with this chapter. Arbitration and Conciliation Act 1996. In this presentation, in this slideshow, there is your entire JIGL CS Executive chapter of arbitration from your module. That is from the study material provided by ICSI. So this is not any adaptation of notes, or the content in this video is not borrowed or not copied from any notes. This is absolutely the module copied and pasted for better understanding and for covering each and every concept. So let us start with Arbitration and Conciliation Act 1996. This is for CS Executive, Jurisprudence, Interpretation and General Law subject. So why law of arbitration is necessary? Before seeing why law of arbitration, पहले देखते हैं आर्बिट्रेशन एग्जैक्टली होता क्या है. आर्बिट्रेशन मतलब वो प्रोसीजर जिसमें डिस्प्यूटिंग पार्टीज, जब कोई दो पार्टीज एक दूसरे से डिस्प्यूट पे है, वो पार्टीज कोर्ट में ना जाते हुए आउटसाइड कोर्ट अपना डिस्प्यूट सेटल करना चाहते हैं. सी केयरफुली, the word that I have used is settle करना चाहते हैं. okay, so settle करना and dispute terminate करना, इसमें भी फर्क होता है, ठीक है. why they wish to go to the court? because court में, why they do not wish to go to the court? I'm so sorry. why they do not wish to go to the court is, court में time ज़्यादा लग सकता है, it can be costly. The decision making process is lengthier, it involves a lot of hearings, and it is a rigid process. It is not a flexible process for the parties to settle their disputes. So what they think, that rather than going to the court, we should go to some third person in whom they believe, in whom these parties trust, that third person will impartially solve the dispute between these two parties. So when that third person impartially solves the disputes, that third person is called arbitrator, and that arbitrator will settle the dispute. So in cases when petty issues like comparatively smaller disputes are not required to get the attention or to get the assistance from the court of law, and the recourse can be done to the other methods of dispute resolution apart from going to the lengthy procedure of the court, in such a case, arbitration can be referred. So let us see why law of arbitration. What was the purpose behind enactment of Arbitration and Conciliation Act? See, Arbitration and Conciliation Act ka origin 18th century se chalta aa raha hai. Kaafi purana origin hai. इसमें क्या होता है, लोगों को जब कोई, लेट्स से दो पार्टीज है एंड ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का केस है या कोई ब्रीच ऑफ ड्यूटी का केस है, ऐसे में लोग अगर किसी कोर्ट में नहीं जाना चाहते हैं तो वो आर्बिट्रेटर के पास जाके अपना डिस्प्यूट सेटल कर सकते हैं. तो एक इनफॉर्मल मेथड ऑफ आर्बिट्रेशन चल रहा था जिसे कोडिफाई करके एक प्रॉपर लॉ ऑफ आर्बिट्रेशन बनाया गया है. तो लेट अस सी इन थ्योरी व्हाई द लॉ ऑफ आर्बिट्रेशन, व्हाट इज द पर्पस बिहाइंड इनएक्टमेंट ऑफ लॉ ऑफ आर्बिट्रेशन.
Arbitration is the means by which parties to a dispute get the same settled through the intervention of a third person or more persons, but without recourse to the court of law. Arbitration एक ऐसा तरीका है जिससे जो दो लोगों में dispute हुआ है वो उस dispute को settle कर सकते हैं. किसकी मध्यस्थी से? Intervention मतलब मध्यस्थी, interference. किसकी मध्यस्थी से? कोई थर्ड पर्सन. अब ये थर्ड पर्सन क्यों होगा? मानो ए और बी के बीच अगर डिस्प्यूट हुआ है तो ऐसे में ए और बी का कोई रिलेटेड पर्सन रहेगा. लेट्स से ए का कोई रिलेटेड पर्सन है तो देयर ऑलवेज कैन बी अ डाउट दैट ही विल बी पार्शियल इन फेवर ऑफ ए. वाइस वर्सा इन केस ऑफ बी, सेम केस, राइट. सो इसके लिए वो लोग क्या करते हैं, कोई थर्ड पर्सन के पास जाते हैं और बोलते हैं भैया आप हमारा डिस्प्यूट सेटल करके दो. लेकिन वो लोग क्या नहीं करते हैं, विदाउट रिकोर्स. रिकोर्स मतलब ऑप्टिंग सम सॉल्यूशन, गोइंग टू सम सॉल्यूशन विदाउट रिकोर्स टू अ कोर्ट ऑफ लॉ. कोर्ट ऑफ लॉ में ना जाते हुए किसी आउटसाइड थर्ड पर्सन का इंटरफियरेंस लेके वो दो पार्टीज अपना डिस्प्यूट सेटल करते हैं, उसे आर्बिट्रेशन कहा जाता है. ओके, सो आर्बिट्रेशन इज व्हाट? गेटिंग अ डिस्प्यूट सेटल्ड बाय अ थर्ड पर्सन बट नॉट ऑप्टिंग द मेथड ऑफ गोइंग टू अ कोर्ट. The settlement of dispute is arrived by the judgment of third person or more persons who are called arbitrators. ये person जो dispute settle करके देता है उसे arbitrator कहा जाता है. The parties repose confidence in the judgment of the arbitrator and show their willingness to abide by his decision. Repose confidence. Confidence word has come from an original word, is derived from another word that means confide. और किसी में confide करना मतलब proper facts बताना, proper उसके जो claims है वो बताना, जो दो parties के बीच dispute हुआ है उसकी सारी details देना. So ये क्या करते हैं parties, कौन से parties जिनके बीच dispute हुआ है, आर्बिट्रेटर को सारे डिटेल्स देने के लिए एग्री करते हैं, प्लस विलिंगनेस भी बताते हैं कि भैया आप जो सॉल्यूशन दोगे हम उस सॉल्यूशन से काम करने के लिए रेडी है, हम वो सॉल्यूशन मानने के लिए रेडी है. द एसेंस ऑफ आर्बिट्रेशन इज दस बेस्ड अपॉन द प्रिंसिपल ऑफ कीपिंग अवे द डिस्प्यूट फ्रॉम ऑर्डिनरी कोर्ट्स, इनेबलिंग द पार्टीज टू सब्स्टिट्यूट बाय अ डोमेस्टिक ट्रिब्यूनल. Domestic tribunal means some tribunal which has been or some body of persons which has been framed especially for settling the dispute between those parties. So arbitration में सबसे important चीज क्या है, ये dispute कहाँ नहीं जाना चाहिए, courts में नहीं जाना चाहिए. और courts का substitute किसको बनाया हुआ है, एक दूसरा ट्रिब्यूनल है जिसमें कुछ आर्बिट्रेटर्स है, एक आर्बिट्रेटर हो सकता है, एक से ज्यादा आर्बिट्रेटर हो सकता है, जिसके पास क्या किया जाता है, डिस्प्यूट रेफर किया जाता है. रेफर करना मतलब उसको बताना भैया हमारे बीच ऐसा ऐसा हुआ है. ओके, ऑफ वन और मोर पर्संस बिटवीन द डिस्प्यूटिंग पार्टीज. सो व्हेन अ डिस्प्यूट हैज बीन रेफर्ड to a domestic tribunal for settlement rather than going to the court of law, it is said that the system of arbitration has been referred to or has been used in such a case. United Nations Commission on International Trade Law, that is UNCTRAL, has adopted UNCTRAL Model Law on International Commercial Arbitration in 1985, and the General Assembly on the United Nations has recommended that all countries give due consideration of the said model law in view of desirability of uniformity of the law of arbitral procedures and the specific needs of international commercial arbitral practice, arbitration practices. United Nations का एक agency है जिसे UNCTRAL कहा जाता है, that is United Nations Commission on International Trade Law.
नाम से ही पता चल रहा है, अलग अलग कंट्रीज के बीच में ट्रेडिंग प्रॉपर हो इसके लिए कायदा बनाने वाला एक बॉडी जो कि यूनाइटेड नेशंस माने संयुक्त राष्ट्र का एक एजेंसी है। ये यंसिट्राल ने क्या किया, आर्बिट्रेशन के ऊपर हर कंट्री के लिए सिमिलर लॉ बनाते आना चाहिए, इसलिए उन्होंने एक बेस लॉ बनाया जिसका नाम उन्होंने क्या दिया, मॉडल लॉ। ये कब बनाया, 1985 में बेस लॉ बनाया। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा ऑल कंट्रीज शुड कंसिडर दिस बेस लॉ, मतलब ये जो हमने एक स्टैंडर्ड लॉ बनाया हुआ है आर्बिट्रेशन पे, ये सब कंट्रीज ने कंसिडर करना है और उन कंट्रीज ने एडॉप्ट भी करना है ऑन द सेम ग्राउंड्स, जिससे क्या होगा, सब कंट्रीज के पास एक सिमिलर आर्बिट्रल प्रोसीजर का लॉ रहेगा। और इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, जब एक कंट्री और दूसरे कंट्री के बीच आर्बिट्रेशन करना जरूरी है, कोई डिस्प्यूट होता है, तब सिमिलर नेचर के लॉज उन कंट्री के पास ऑलरेडी मौजूद है। इसलिए उन्होंने क्या कहा, यूनाइटेड नेशंस ने कहा कि हमने आर्बिट्रेशन पे एक मॉडल लॉ बनाया हुआ है, आप वैसा ही एक लॉ बनाओ। ये उन्होंने क्या किया, रेकमेंड किया। द आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996 इज बेस्ड ऑन यूनिसेट्रल मॉडल ऑन इंटरनेशनल कमर्शियल लॉ आर्बिट्रेशन। तो इंडिया ने जो आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996 में एडॉप्ट किया है, सॉरी एडॉप्ट किया है, और जो एक्ट फ्रेम किया है, कोडिफाई किया है, ये इस यूएन की रिकमेंडेशन को ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए ही बनाया गया है। तो इन इस मॉडल लॉ के हिसाब से आवर कंट्रीज आर्बिट्रेशन एक्ट इज ऑन द सेम लाइंस और ऑन द सेम मॉडल विच हैज बीन रिकमेंडेड बाय द यूनाइटेड नेशंस एंड विच हैज ऑल्सो बीन एडॉप्टेड बाय वेरियस अदर कंट्रीज। ओके, सो लेट अस सी व्हाट इज आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996। विद अ व्यू टू कंसोलिडेट एंड अमेंड द लॉ रिलेटिंग टू डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन, इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन, एनफोर्समेंट ऑफ फॉरन आर्बिट्रल अवार्ड्स, एंड ऑल्सो टू प्रोवाइड फॉर अ लॉ रिलेटिंग टू कंसीलिएशन एंड रिलेटेड मैटर्स, अ न्यू लॉ कॉल्ड आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996 हैज बीन पास्ड। मतलब आर्बिट्रेशन, इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, दूसरी कंट्री में आए हुए आर्बिट्रल अवार्ड्स, ये सब के एनफोर्समेंट, इम्प्लीमेंटेशन, उसको लागू करने के लिए 1996 में इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, एक नया कायदा पास किया। सो हम इसे कह सकते हैं दिस इज द ऑब्जेक्ट बिहाइंड इनैक्टमेंट ऑफ आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट। ओके, सो देयर कैन बी फ्रेम्ड सर्टन क्वेश्चंस ऑन दिस। फर्स्ट क्वेश्चन कैन बी फ्रेम्ड इज व्हाट इज द ऑब्जेक्ट बिहाइंड इनैक्टमेंट ऑफ आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट। एंड हमने जो अभी पहले देखा दैट व्हाट व्हाई आर्बिट्रेशन लॉ, सो देयर कैन बी व्हाट वाज द पर्पस ऑफ इम्प्लीमेंटिंग लॉज ऑन आर्बिट्रेशन बाय एवरी कंट्री। द न्यू लॉ इज बेस्ड ऑन यूनाइटेड नेशंस कमीशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड लॉ दैट इज यूनिसेट्रल, ये हमने पिछले स्लाइड में भी देखा। द आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996 एम्स एट स्ट्रीमलाइनिंग द प्रोसेस ऑफ आर्बिट्रेशन एंड फैसिलिटेटिंग कंसीलिएशन इन बिजनेस मैटर्स। अगेन वर्ड एम्स ऑल्सो पॉइंट सेट ऑब्जेक्टिव, तो वो जो हमने ऑब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन दिया उसमें एक और पॉइंट का आ गया उसके आंसर का, क्या उद्देश्य है आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट का। सबसे पहला, आर्बिट्रेशन प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन करो। जैसे हमें एक अंदाजा आ गया कि एक प्रकार का इनफॉर्मल प्रोसेस है, तो इनफॉर्मल प्रोसेस में हर पार्टी या हर डिस्प्यूटिंग पार्टी अपने अपने हिसाब से उसका प्रोसीजर ड्राफ्ट कर सकता है या अपने अपने हिसाब से उसका प्रोसीजर फ्रेम कर सकता है, पर हेवायर्स प्रोसीजर्स मतलब बहुत ही ज्यादा अंधाधुंध प्रोसीजर ना हो, इसके लिए इस एक्ट ने बेस दे के रखा है। क्योंकि
कि भैया तुमको कुछ नहीं समझ में आ रहा है ना अगर प्रोसीजर में, तो रेफर दिस एक्ट, हमने भी कुछ प्रोविजंस बना के रखे हैं। तो स्ट्रीमलाइन करना मतलब एक प्रकार का मार्ग दिखाना, और दूसरा बिजनेस मैटर्स में कंसीलिएशन हो। कंसीलिएट करना मतलब काउंसिल करना, मतलब किसी को एडवाइस करना। तो बिजनेस मैटर्स में डिस्प्यूट्स ना हो इसके लिए जब कोई एडवाइस करने के लिए कोई प्रोविजंस बनाए गए हैं, वो प्रोविजंस भी इस 1996 के कायदे में दिए गए हैं। द एक्ट रिकॉग्नाइजेस द ऑटोनॉमी ऑफ पार्टीज इन कंडक्ट ऑफ आर्बिट्रल प्रोसीडिंग्स बाय द आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल एंड एबॉलिशेस द स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू ऑफ द अवार्ड एंड मिनिमाइजेस द सुपरवाइजरी रोल ऑफ कोर्ट। अच्छा, अब इस एक्ट ने और क्या क्या चीजें दी है? सबसे पहला ये आसान सा चीज देख लेते हैं, कोर्ट के ऊपर का भार कम किया है, तो कोर्ट का जो बर्डन है वो इससे कम हो जाएगा। सारे के सारे डिस्प्यूट्स अगर कोर्ट में जाते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए, डिस्प्यूट टर्मिनेशन के लिए, तो कोर्ट के ऊपर की जवाबदारी बढ़ जाती है, जिस वजह से कोर्ट का बर्डन बढ़ जाता है। एंड जो सीरियस मैटर्स है वो तो कोर्ट को हैंडल करने ही है, तो जो लेस सीरियस मैटर्स है उनके लिए आर्बिट्रेशन का सिस्टम यूज किया जा सकता है। दूसरा, ऑटोनॉमी ऑफ पार्टीज। ऑटोनॉमी मतलब सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ रेगुलेशन। पार्टीज क्या कर सकती है? खुद से रेगुलेट कर सकती है कि हमें हमारे इस आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग में किस प्रकार का कंडक्ट रखना है, हमें किस प्रकार से सबमिशंस करने हैं, हमें कौन आर्बिट्रेटर चाहिए, हमें कितने आर्बिट्रेटर्स चाहिए, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के क्या क्वालिफिकेशंस होने चाहिए, ये सारी चीजें। एंड प्लस स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू अबॉलिश किया गया। अबॉलिश करना मतलब खत्म कर देना, मना करना। जुडिशियल रिव्यू मतलब कोई एक अथॉरिटी जब अपना काम ठीक से नहीं करता है तो जुडिशियरी उस चीज को चेक कर सकता है, रिव्यू कर सकता है। ऐसे में आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के वर्क या प्रोसीडिंग को जुडिशियल रिव्यू का ऑप्शन नहीं है। द ऑटोनॉमी ऑफ आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल हैज फर्दर बीन स्ट्रेंथेंड बाय एम्पावरिंग देम टू डिसाइड ऑन ज्यूरिसडिक्शन and to consider objections regarding existence or validity of the arbitration agreement. Autonomy मतलब हमने ऊपर के पॉइंट में देखा सेल्फ रेगुलेशन। ये सेल्फ रेगुलेशन करने के लिए और क्या क्या एक्ट ने अलाउ किया हुआ है? के jurisdiction भी ट्राइब्यूनल खुद डिसाइड कर सकता है। jurisdiction माने स्कोप ऑफ वर्क, और दूसरा क्या चेक कर सकता है? आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट जो पार्टीज ने एंटर किया है वो वैलिड है या नहीं। देखिए, इस पॉइंट से हमें एक चीज पता चलती है कि अगर हमें कोई डिस्प्यूट आर्बिट्रेशन के पास रेफर करना है, आर्बिट्रेटर्स के पास जाना है और कोर्ट में नहीं जाना है, तो हमें एक चीज का ध्यान रखना जरूरी होता है कि हमारे पास एक आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट होना चाहिए। मतलब जो पार्टीज किसी बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं वो पार्टीज ने एक दूसरे के साथ एग्री किया है कि भैया डिस्प्यूट हुआ तो हम आर्बिट्रेटर के पास जाएंगे एंड कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं जाएंगे। ऐसा बेसिक एग्रीमेंट जब उन पार्टीज के पास है, ओनली देन दे कैन रेफर टू आर्बिट्रेशन सिस्टम। ओके, सो विद द पैसेज ऑफ टाइम सम डिफिकल्टीज इन द एप्लीकेबिलिटी ऑफ आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट 1996 हैव बीन नोटिस्ड। Interpretation of provisions of the Act by court in some cases have resulted in delay of disposal of arbitration proceedings and increase in interference of courts which tend to defeat the object of the Act. क्या हुआ? जो Arbitration Act के जो provisions थे उसके interpretation में confusion होने की वजह से courts का interference in proceedings में बढ़ने लगा। अब आर्बिट्रेशन एक्ट इनैक्ट करने के पीछे का लॉजिक ही यही था कि कोर्ट का इंटरफेरेंस कम से कम हो, कोर्ट का इंटरफेरेंस ना हो। लेकिन अगर कोर्ट को अगर इंटरफेयर करना पड़ रहा है ऐसे केसेस में, तो जो ऑब्जेक्ट है आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन एक्ट के पीछे का,
वो तो अचीव नहीं हो पा रहा है। विद अ व्यू टू ओवरकम द डिफिकल्टीज, आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन अमेंडमेंट एक्ट 2015 वाज पास्ड बाय द पार्लियामेंट। द आर्बिट्रेशन एंड कंसीलिएशन अमेंडमेंट एक्ट 2015 फैसिलिटेट एंड एनकरेज ऑल्टरनेट डिस्प्यूट मैकेनिज्म, एस्पेशली आर्बिट्रेशन फॉर सिस्टम ऑफ डिस्प्यूट्स इन अ मोर यूजर फ्रेंडली, कॉस्ट इफेक्टिव एंड एक्सपीडिशियस डिस्पोजल ऑफ केसेस। Since India is committed to improve its legal framework to obviate in disposal of cases, मतलब 2015 में गवर्नमेंट ने, पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया, आर्बिट्रेशन एक्ट में अमेंडमेंट पास किया, और इस अमेंडमेंट में उनका उद्देश्य क्या था, क्या फैसिलिटेट करना है, ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट मैकेनिज्म। मैकेनिज्म माने सिस्टम और ऑल्टरनेटिव माने दूसरा ऑप्शन। तो पहला सिस्टम क्या था, कोर्ट्स, लेकिन कोर्ट्स का बर्डन कम करना है तो एक और सिस्टम की जरूरत है। ये दूसरा सिस्टम कौन सा है, ये दूसरा सिस्टम है आर्बिट्रेशन। इस आर्बिट्रेशन में कोर्ट का इंटरफियरेंस ना हो, इसके लिए क्या चीजों की जरूरत थी, यूजर फ्रेंडली प्रोसीजर, कॉस्ट इफेक्टिव, पैसा कम लगना चाहिए, एंड डिस्पोजल ऑफ केस, डिस्पोजल मतलब खात्मा, खत्म होना, ये कैसा होना चाहिए, जल्द से जल्द। ये तीनों चीजों पे फोकस करते हुए कुछ ऐसे प्रोविजंस 2015 में बनाए गए, एंड आर्बिट्रेशन एक्ट को एक नई दिशा दिखाते हुए आर्बिट्रेशन एक्ट इम्प्लीमेंट किया गया। ठीक है, बिफोर वी प्रोसीड विद द नेक्स्ट प्रोविजंस, this was the slide on this was the video on introduction, this was part 1 of arbitration and conciliation act on introduction, so is concept ke upar I have certain sample questions for all of you jo descriptive nature mein rahenge and you can do this as a homework, as a self study, and draft certain answers to these questions for yourself. That will be your self test questions. So let us see kya kya questions hai. So these are certain sample questions for all of you. These questions are for your self attempt, for your solving, like a homework, like an assignment, if the way you call it. Okay. Here I have completed part 1 of arbitration, which included introduction about arbitration act, and if you have any doubts regarding this video in regarding this part, you can ask me, I'll be glad to answer. Thank you.